सो गाइस, बर्गर किंग ने अपना एक नया रैप लॉन्च किया है जो कि है पनीर रॉयल रैप। एंड हमारा ओजी मैकडोनल्ड्स, उनका ऑलरेडी रैप है जो कि है बिग पनीर मैक रैप। तो मैंने सोचा कि इन दोनों को ट्राई करते हैं एंड लेट यू गाइस नो कि दोनों में से कौन अच्छा है या फिर दोनों अच्छे हैं। सो लेट्स गो। तो पहला है पनीर रॉयल रैप। आई वुड से पैकेजिंग इज गुड, आई वुड से 10 on 10 on that. आई वुड से पैटी इज क्रंची, पनीर अच्छा है। आई वुड से इट्स सॉफ्ट ऑल्सो, बट आई वुड से मुझे थोड़ा ड्राई लग रहा है। आई मीन टेस्ट इज़ गुड, बट आई फील एज अ रैप ये थोड़ा सा ड्राई है। मतलब आई डोंट नो, उन्होंने शायद मेयो कम डाला है या सॉसेस कम है। सो आई वुड रेट इट एज 7.5 out of 10. Now let's try our OG mac wrap. I think we all know the packaging is 10 on 10.